हमारे भीतर वाला जो आत्मा चैतन्य पुरुष है वो हमारा विरोध कर रहा है। तो हमारे भीतर से ही जब विरोध की आवाज़ निकल रही है तो हमें स्वास्थ्य लाभ कैसे हो पाएगा? सबसे पहले जो अपनी आत्मा को जीतता है, जो अपनी आत्मा को अपने अनुकूल कर लेता है, वही सब कुछ पा लेता है। तो मेरा आप लोगों से एक विशेष हाथ जोड़ करके अनुभव है कि अपने भीतर आत्मा से जो निकलने वाली जो आवाज़ हो वो आपके अनुकूल हो, वो आपके प्रतिकूल न हो, कहीं भी किसी भी चीज़ में। उसके लिए भले ही आपको कितनी ही कठिन कष्ट दुख सहन करना पड़े, लेकिन अंदर से ये आवाज़ निकलनी चाहिए कि मैंने किसी का बुरा नहीं किया है और मेरा कभी बुरा नहीं हो सकता। मैं परमात्मा की विधियों पर प्रतिष्ठित हूँ, मेरे हृदय में भगवान के प्रति आस्था श्रद्धा विश्वास है, इसलिए मैं हमेशा सदैव निरोगी आरोग्यता खुशहाल और आनंदमय हूँ। ऐसा बनाइए अपने आप को। यही बनने के लिए तो आप आए हैं यहाँ। आपको भगवान ने मनुष्य का जो शरीर